हे गाइस, ये मेरा फर्स्ट यूट्यूब वीडियो है। और मैंने जो बियर्डो एलोवेरा जेल ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से, वो आज डिलीवर हुआ है। सो मैं उसे अनबॉक्स करूँगा। सो लेट्स गो, देखते हैं कैसा होता है। सो गाइस, ये कुछ देर पहले ही डिलीवर किया गया है। सो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। सो गाइस, देखते हैं कैसा होता है। सो गाइस, ये रहा एलोवेरा जेल जो मैंने ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से। सो गाइस, चलिए आपको दिखाता हूँ ये कैसा है प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट कुछ इस तरह आपको दिखेगा। ये आपको लगेगा कि ये स्लाइम है, बट ये स्लाइम नहीं है, ये एक मॉइस्चराइज़र है। सो सो गाइस, वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना